कॉलोनी में काफ़ी बर्फ लगी है। और ये कॉलोनी की आप बर्फ देखते जाइए। छतों पर भी काफ़ी बर्फ लगी, बर्फ जगह जगह चारों तरफ बर्फ ही बर्फ हो रही है। स्नोफॉल का दृश्य देखिए, कारें खड़ी हैं, कारों पर से सब अपने स्नोफॉल जो बर्फ आया था गिरा था सब उठा लिया है। और रोड क्लीन हो चुके हैं। सिर्फ रोड के दोनों तरफ बर्फ काफ़ी हद तक पड़ी हुई है। ये बड़ी बर्फ उठाने वाली मशीन आप देख रहे हैं, बड़ी बड़ी मशीनें बर्फ उठाने वाली ट्रक आ चुकी है। और ये बर्फ उठा करके ट्रेलर में, और जो पीछे गाड़ी जा रही है इस बर्फ में, इस गाड़ी में बर्फ़ को भर के ले जाया जा रहा है। बर्फ के नीचे खड़े हो गए, इनको ले जाया जा रहा है। ये कवर्ड है, आपको दूर से दिखा सकते हैं। ये बर्फ जा रही है इसमें। ये सामने एक बर्फ ही बर्फ, देखो चारों तरफ बर्फ। ये अमेरिकन झंडा लहरा रहा है। ये है सीनियर सिटीजन्स, यहाँ आकर के बैठे रहते हैं दिन भर। मैं पूल में आया था जब, अभी स्नोफॉल और ठंड की वजह से कोई भी नहीं है, जबकि यहाँ सीनियर सिटीजन्स आकर के बैठते हैं और आपस में बातचीत करते हैं, मिलते हैं एक दूसरे से, काफ़ी नज़र आते हैं। और ये देखो दूर तो बर्फ ही बर्फ है। ये देखो मैं बर्फ अभी भी बहुत बर्फ पड़ी है, स्नोफॉल काफ़ी है। आप देखिए नज़ारे हैं। और ये देखिए किसी ने इस बर्फ से आइस मैन बनाया है। आप देखिए, ये देखिए नज़ारा आपको दिखाता हूँ। आइस मैन बनाया है शाम इसका नाम लगा, ये टोपी बनाया गिर गई शायद, या स्नोमैन बनाया है, स्नोमैन इतना के साथ गाजर लगाई। ये देखिए आप कॉलोनी में, ये एक सामने एक अमेरिकन महिला डॉगी लेकर के घूमने निकली हुई है। देखिए आप इसको, कैसा लग रहा है, ऐसे शानदार। काफ़ी बर्फ रोड से हटाई जा चुकी है, लेकिन रोड के दोनों ओर बर्फ़ के भी पहाड़ से लगे हैं, बर्फ़ इकट्ठी हो कर रखी। आप देखिए ये कॉलोनी की दूसरी साइड है। और आज ठंड कम है कि धूप है, इसलिए धूप में ठंड कम है। तापमान अभी +2 के आसपास, 1-2 के आसपास है, माइनस में नहीं है। कल ये आप देखिए, ये मकान है सब, ये लकड़ी के बने हुए हैं। 2-3 मंजिले अपार्टमेंट्स, लकड़ी की छतें हैं सब पे। ये देखिए बर्फ ही बर्फ, स्नोफॉल का आनंद लीजिए, मेरा साथ चलिए, देखते रहिए स्नोफॉल। देखिए आप बर्फ, बर्फ कितनी ज़बरदस्त बर्फ यहाँ है, मकानों के बीच में, दोनों के बीच कितनी बर्फ अभी भी है। बर्फ मशीनों द्वारा इकट्ठी की जा चुकी है, रोड से हटा के जगह जगह बर्फ के ढेर लगा दिए गए हैं। और अब ट्रैफिक पूर्णतः सुचारू रूप से चल रहा है। देखिए आप बर्फ़ का नज़ारा देखिए, दूर तक बर्फ़ ही बर्फ़ नजर आएगी। इधर देखिए बर्फ़ के, काफ़ी बर्फ़ ही बर्फ़, स्नोफॉल का आनंद जैसे लगते हैं हिमालय की पहाड़ियों पे पहाड़ियों बनाई है। ये अमेरिकन ध्वज आपको नज़र आ रहे हैं दूर उधर जा, देखिए आप रिज रोड पर वापिस पहुँच रहे हैं। रिज रोड के ऊपर बर्फ, इधर देखिए बर्फ ही बर्फ है। रिज रोड पे पहुँच रहे हैं, आपको नज़ारा दोपहर का वक्त है, लगभग दोपहर के 2 बजे हैं। देखिए
देख लिया देखिए बर्फ चमक रही है। देखिए बर्फ दर्शन कीजिए। मैं भी आनंद ले रहा हूँ, आप भी बर्फ का आनंद लीजिए। बर्फ का आनंद लीजिए, स्नोफॉल का आनंद देखिए। कैसा लगा आपको? देख के कैसा लग रहा है? जैसे चारों ओर बर्फ ही बर्फ है, बर्फ के बीच में सब रोड बिल्कुल क्लीन हो गया है। फिट इंडिया क्लीन हो चुकी है। बर्फ रोड के दोनों साइड अच्छी तरह लगाई जा चुकी है, लेकिन जो मकानों के आगे मैदान है, जगह है, वही फुल बर्फ हुई है। पेड़ों पर बर्फ अभी बिल्कुल नहीं पिघली है, ऐसे ही है। काफ़ी थोड़ा बहुत धूप का असर बर्फ पिघलने पे हुआ है, विशेष नहीं हुआ है। हाँ, बस स्नोफॉल सीन देखते चलिए, देखते रहिए। और ये छोटा सा मैंने एक आपको दिन का वीडियो बनाया कि दिन में किस तरह से बर्फ लगे। इस तरह से पास ही में छोटा सा ग्राउंड लगा है आपको दिखाने के लिए। ये देखिए आप, बर्फ के बीच में देखिए बर्फ ही बर्फ, स्नो का मजा लीजिए। ये देखिए दिन की सुनहरी धूप के अंदर सूर्य चमक रहा है पूरी तेजी से। ये देखिए आप, सूर्य मौसम पूरा खुला हुआ है 2 दिन के तूफान के बाद। आज अच्छी खासी धूप की है और मौसम बहुत ही हो गया है। ठंड भी काफ़ी कम हो चुकी है। देखिए सामने एक महिला डॉगी के साथ घूमते नज़र आ रही है। धूप का लिफ्ट लेने के लिए इससे आज काफ़ी घूमने निकले हुए लोग। देखिए आप अपने डॉग के साथ आके, छोटे छोटे डॉग यहाँ बहुत ही उन्हीं के साथ घूमते हैं। देखिए आप लोग, देखिए देख करके मुझे मेरी तरफ आने की चेष्टा कर रहा है। देखिए आप धूप के अंदर, धूप का नज़ारा लीजिए।